हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो बाइक प्लेस में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो आज की वीडियो में मेरे पास एक ग्राजिया गाड़ी आई है, हीरो होंडा की ग्राजिया। तो उसमें क्या प्रॉब्लम थी, वो चलते चलते अचानक से उसकी आवाज़ चेंज हो गई। तो मैकेनिक के पास लेके गए तो वो मैकेनिक कहते हैं कि इसका इंजन हमें चेंज करना पड़ेगा। तो इसी से रिलेटेड ये वीडियो है। कस्टमर ने सर्विसिंग कराई थी, तो उसके बाद चलते चलते अचानक से ये प्रॉब्लम आना शुरू हो गई। तो मैकेनिक की क्या खामी है, ये इसके बारे में हम आपको बताएंगे। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ, उसमें आपको बताएंगे कि मैकेनिक ने आखिर क्या चीज़ की गलती कर दी जिसकी वजह से ये आवाज़ आनी शुरू हो गई। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। देखिए दोस्तों, ये मेरे पास ग्राजिया गाड़ी आई हुई है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है, पहले आप देखिए इसमें आखिर प्रॉब्लम क्या है। तो ये ऐसे कट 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 करके आवाज़ करती है। तो अब हम आपको बताते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम मैकेनिक ने छोड़ दी थी। मैकेनिक के पास गए थे तो वो कहता पिस्टन डालना पड़ेगा, पर पिस्टन की आवाज़ नहीं है, ये और ही किसी चीज़ की आवाज़ है। अभी हम आपको दिखाते हैं, तो ध्यान से देखना दोस्तों। अब हमने गाड़ी स्टार्ट की है, ये देखिए प्लग का जो कैप है वो हमारा कैसे हिल रहा है। मैकेनिक ने क्या किया है, इस प्लग को ढीला छोड़ दिया है, जिसकी वजह से हमें ऐसे आवाज़ सुनने को मिल रही है जैसे इसकी क्रैंक में आवाज़ पड़ गई है और इसका पिस्टन सीज मार गया हुआ है। जब पिस्टन सीज मार जाता है तब ऐसे टिक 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 करके आवाज़ आती है, तो दिक्कत होती है। तो ये मैकेनिक की गलती की वजह से ये प्रॉब्लम आई है। तो मैंने जब इसको खोला और वो हिलने की वजह से इसका जो प्लग का जो ऊपर वाला हिस्सा था वो भी टूट गया। तो नया प्लग मैंने डाला और इसकी आवाज़ बिल्कुल ही बढ़िया हो गई। तो चलिए दोस्तों, डालते हैं इसमें नया प्लग और फिर आपको दिखाते हैं। तो अगर आपने हमारा चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। देखिए जैसे आप देख रहे हैं, ये जो है ये मेरा, हम इसका प्लग अडाप्टर लगाएंगे। अब हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। बराबर देखिए आवाज़ कैसे